मैंने उससे पूछा कि तेरी नजरों में दुनिया की सबसे महंगी चीज क्या है, तो कहती है कि गुच्ची के कपड़े, सीके के बैग्स और फेरेरो रोशर। मैं कहा रुक, तेरे को इंडिया की 5 ऐसी बाइक्स दिखाता हूँ जिसमें चले जाएगा तेरा घर। तो फिर आप भी देख लो। मेल नंबर 5 पर है हार्ले डेविडसन की CBO लिमिटेड, जो कि आपको पड़ेगी अराउंड 50 लाख रुपीज की। अभी नंबर 4 पर आ जाती है अपने डुकाटी पैनिगाले V4R और इसकी कीमत है सिर्फ 53 लाख रुपए यार। तीसरे स्थान पर आ जाती है बिग डॉग K9 रेड चॉपर। पता नहीं कैसे कैसे अजीब नाम रखते हैं यार। खैर, इसका एक शोरूम प्राइस है 59 लाख रुपए। दूसरे नंबर की बाइक किसको पसंद नहीं है यार, क्योंकि इसका नाम ही है H2R और प्राइस पड़ता है 80 लाख रुपीज एक शोरूम। वेल, प्रथम स्थान घेरा है BMW की HP4 रेस ने, जिसका प्राइस है 85 लाख इंडियन रुपया। बाकी आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है, चैट सेक्शन में बताओ।